हेलो दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube चैनल सुजीत हेल्थ में। दोस्तों, आज हम लोग जानेंगे एजिथ्रल 500 टैबलेट के बारे में। एजिथ्रल 500 टैबलेट का मुख्य तौर पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या को दूर करने में यूज किया जाता है। यह एक एंटीबायोटिक दवा है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में और अधिक से जानते हैं कैसे काम करती है, कहाँ इस्तेमाल होती है, इसका क्या बेनिफिट है, क्या साइड इफ़ेक्ट है। तो दोस्तों, इस टैबलेट के सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में मिल जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, एजिथ्रल 500 टैबलेट एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। यह 5 टैबलेट का स्ट्रिप में आता है। दोस्तों, इसकी MRP की बात करें तो 118 रुपया के लगभग में मिल जाता है, जो कि किसी भी मेडिकल पर आसानी से मिल जाता है। दोस्तों, बात करते हैं इसकी कंपोजिशन की। तो एजिथ्रल 500 में जो कंपोजिशन है, एजिथ्रोमाइसिन 500 mg होता है। एंटीबायोटिक ड्रग्स है जो हमारे शरीर में मौजूद बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकता है और उसे दोबारा होने नहीं देता है। दोस्तों, बात कर लेते हैं इसके यूज के। डॉक्टर इसे किन किन समस्या में यूज करवाते हैं। इस टैबलेट का इस्तेमाल बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या जैसे कान, नाक, गले की समस्या, फेफड़ों, त्वचा और आँखों के भिन्न प्रकार के बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण का इलाज करने में यूज किया जाता है। और दोस्तों, यह टाइफाइड बुखार और कुछ यौन संचारित बीमारियों जैसे गोनोरिया में भी इस टैबलेट को इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, बात करते हैं इसकी डोज की। तो एडल्ट के लिए खाना खाने के बाद 1 गोली सुबह को ले सकते हैं। और दोस्तों, यह टैबलेट को अपने डॉक्टर के सलाह से ही यूज करें। दोस्तों, बात कर लेते हैं इसकी साइड इफ़ेक्ट की। तो जैसे दोस्तों, उल्टी, सिर दर्द, घबराहट, दस्त, एलर्जी, पेट में दर्द, ये सब कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो इसीलिए दोस्तों, इस टैबलेट को अपने डॉक्टर के सलाह से ही यूज करें। इस टैबलेट को यूज करने वक्त सावधानियां, अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर से जुड़ी हो या फिर लीवर से जुड़ी कोई समस्या है तो टैबलेट को इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर के सलाह से ही यूज करें। और दोस्तों, गर्भवती महिलाएं इस टैबलेट को लेने से पहले अपने डॉक्टर के सलाह से ही लें। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, अगर कोई भी मेडिसिन की जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट ज़रूर करें।